अपने पीसी देख पा रहे होंगे, ये पीसी हमने मात्र 35K में पूरा बिल्ड किया हुआ है और ये फुल सेटअप है। तो अगर आपको भी ऐसा बिल्ड करवाना हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। और इसमें लगा हुआ है i5 12 जनरेशन का प्रोसेसर और साथ ही साथ हमने जो ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो 4GB का है। इसमें डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, तो इसकी कॉस्टिंग हमने बहुत रिड्यूस की है, जिस कारण से ये 35K में हो पाया है। और साथ ही साथ इसमें जो ग्राफिक कार्ड है वो भी एक यूज्ड लगा हुआ है, जिस कारण से हमने इसका इतना अच्छे से प्राइस मेंटेन किया हुआ है, जिसमें वारंटी भी बची हुई थी हमारी ग्राफिक कार्ड की 2 मंथ की। तो ये ग्राफिक कार्ड हमें बहुत ही अच्छे क्वालिटी में मिल गया। तो अगर आपको भी बिल्ड करवाना हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा।